7. I think we have to go to 8, 9. A9 से करना है अपन को, A8 अपन ने कंप्लीट कर लिया था. यस, हु वांट्स टू टॉक? आई कैन अलाउ ओनली टू स्टूडेंट्स. एकलव्य, अनम्यूट योरसेल्फ. एकलव्य धवानी, प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. नॉट टॉकिंग. दिव्यांश कुमावत, अनम्यूट योरसेल्फ. यस मैम. गुड मॉर्निंग दिव्यांश. गुड मॉर्निंग मैम. हाउ वाज योर मेट्रो एक्सपीरियंस? कहाँ पे ट्रेवल किया था, कहाँ तक गए थे? मैम दिल्ली. दिल्ली? अच्छा, कहाँ पे? द्वारका से? नो मैम, मैम दिल्ली में ही से. हाँ, दिल्ली में कहाँ से कहाँ तक? मैम इतना आइडिया नहीं है. अच्छा, आई हैव आल्सो ट्रेवल्ड इन दिल्ली एंड आई वाज सो कंजेस्टेड. थैंक यू दिव्यांश. इट वाज सो कंजेस्टेड. There was no space to stand also. It was so kitsch kitsch. Yes, Priyanshi, unmute yourself. Priyanshi Sharma, unmute yourself. No, not talking. Muskan, unmute yourself. Yes, ma'am. So where have you taken metro to? Yes, ma'am. In Jaipur? Where? Yes, Mansarovar. Mansarovar, from Mansarovar to? I'm Sanganer. Achha, achha. So how was your experience? Ma'am, sahi tha. Okay, you were there with your family? Yes, ma'am. So very nice. Please, at least everybody should have traveled once. Not now. Abhi nahi jana koi bachcha. Yes, one more we can talk about. Yes, Eklavya, could you please try to unmute yourself? No. Aditya Gangwani, could you unmute yourself? Yes, Aditya. My voice is not coming. Have you traveled, Aditya, in a metro? No. Okay, club have traveled. Ansh Devra, Kushal, Priyanshi, Tarun, Bhavyanshi, and Ria also. So very nice. Bhavyanshi, could you please unmute yourself? Yes, ma'am. How? Where did you travel to? Ma'am, Gurgaon to. Okay, so voice is gone. Yes, so I understand everybody has traveled. Very nice. Please lower down your hands. Okay, now let's read A9. This talks about metro and this talks about Delhi metro. So some of us have traveled in a Delhi metro still. So let's read about it. Does somebody want to read? Priyanshi, unmute yourself. Priyanshi Sharma. Yes, Priyanshi. Good morning, ma'am. Good morning, beta. Read the first paragraph and explain it. Yes, ma'am. Delhi Metro is a metro system serving Delhi metropolitan area and its satellite cities of Goregaon, Noida, Faridabad, and Ghaziabad. In the national capital region of India. Delhi Metro and Ghaziabad. Next line. Yes, next line, please. I think Priyanshi, could you please read? No, probably the voice is not coming. Somebody else. Muskan, could you please unmute yourself? Yes, ma'am. You could read and explain first paragraph. Okay, ma'am.
Delhi Metro is a metro system serving Delhi metropolitan area and its satellite cities of Gurgaon, Noida, Faridabad and Ghaziabad in the National Capital Region of India. Delhi Metro is the world's 13th largest metro system in terms of length and a member of Nova Group of Metros. Delhi Metro is India's third urban mass rapid transport system after the Kolkata Metro and Chennai MRTS. It is India's first modern rapid transit system too. Kindly explain. Delhi Metro. I'm explaining. देखिए दिल्ली जो है ना वो सिर्फ न्यू दिल्ली तक नहीं है, ये आसपास के इलाके जो है ना नियर बाय एरिया ऑफ गुड़गांव, नोएडा, फरीदाबाद, गाजियाबाद, यहाँ तक कनेक्टेड है दिल्ली मेट्रो सिस्टम. यस, सेकंड लाइन. यस मुस्कान, देयर इज नॉट. ठीक है, तो दिल्ली मेट्रो वर्ल्ड की 13th लार्जेस्ट मेट्रो सिस्टम है. पूरे वर्ल्ड में 13, टॉप 13 में इसका नंबर है. इसका नेटवर्क इतना बड़ा है कि ये 13 लार्जेस्ट मेट्रो सिस्टम है. एंड इट इज द थर्ड मेट्रो सिस्टम इन द कंट्री. मतलब फर्स्ट था कोलकाता का मेट्रो बना था, सेकंड चेन्नई में, एंड देन थर्ड दिल्ली में बना है. सॉरी, Bhavyanshi, unmute yourself. Yes, ma'am. Quickly read the second paragraph and try to explain each sentence. DMRC operates around 3,000 trips daily between 500 till 0.00 running with an interval of between 3 to 4 minutes between trains and at peak frequency. DMRC जो है वो operate करती है 3000 ट्रिप्स को डेली, जो कि 5:30 बजे से लेकर चलती है, और उसका कोई टाइम फिक्स नहीं होता कि वो कब तक चलती है. नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है. इसका मतलब ये है कि सुबह के 5:30 बजे शुरू होती है एंड इट मूव्स टिल 12:00 मिडनाइट. 00.00 का मतलब है 12 बजे रात के. ओके मैम, इतनी देर तक चलती है. और कितने ट्रिप्स लिए इसने? 3000 ट्रिप्स. 3000 ट्रिप्स ले लेती मैम. उसके बाद ये 3 to 4 मिनट के अंदर अंदर ट्रेन की जो पीक फ्रीक्वेंसी तक पहुंचा देती है हमें. नहीं नहीं, ये नहीं है. स्टॉप प्लीज. इसका मतलब ये है कि एक ट्रेन के जाने के बाद दूसरी ट्रेन 4 मिनट के अंदर आ जाती है. मतलब 4-4 मिनट पे ट्रेन चलती रहती हैं, इतने फास्ट है. और पीक फ्रीक्वेंसी मतलब सारी बहुत मैक्सिमम स्पीड पे चलती है. The trains are usually of 4 and 6 coaches. The trains होते हैं उसमें 4 to 6 coach होते हैं. But due to increase in the number of passengers, जैसे जैसे passengers बढ़ते जा रहे हैं, 8 coach trains are added on the yellow line. 8 coach हो गए हैं yellow line में add कर दिए गए हैं. जहांगीरपुरी to हुडा सिटी सेंटर, जहांगीरपुरी से हुडा सिटी सेंटर तक, एंड ब्लू लाइन जो है वो द्वारका सेक्टर 21 से नोएडा सिटी तक, सेंटर वैशाली. येलो लाइन स्टॉप स्टॉप. जैसे अपना सिटी बसेस अलग अलग कलर की होती हैं, ग्रीन बस, रेड बस, उसी तरह से मेट्रो भी दिल्ली में अलग अलग कलर की हैं, अलग रूट की अलग कलर की मेट्रो है. तो ये बता रहे हैं कि जहाँ ज्यादा ट्रैफिक है, जहाँ ज्यादा पैसेंजर्स है, उसलिए उनने कोचेस बढ़ा दिए, मतलब ट्रेन के डिब्बे बढ़ा दिए. यस, येलो लाइन इज द फर्स्ट वन विद 8 ट्रेन्स. येलो लाइन जो थी वो पहली थी जिसमें 8 कोच ट्रेन्स थी. द पावर आउटपुट इज सप्लाइड बाय 25 किलोवोल्ट 50 हर्ट्ज अल्टरनेटिंग करंट थ्रू ओवरहेड कैटेनरी. क्योंकि आउटपुट पावर थी. एक मिनट, जैसे अल्टरनेटिंग करंट क्या होता है? व्हाट इज अल्टरनेटिंग करंट? मींस एसी. आप लोगों ने पढ़ा होगा साइंस में, करंट होता है एसी डीसी. तो ये उसका हर्ट्ज अपने ही यूनिट होती है. तुम्हें
Yes, ma'am. The metro? I think your voice is not coming, so let me read quickly. No, ma'am, ma'am. Okay, okay, let others try. Avyanshi is done. Kushal, unmute yourself. Kushal Rao, unmute yourself. Acha chaliye, let me complete. The metro has an average daily ridership of 2.4 million commuters and as of August 2010 has already carried over 1.25 billion commuters since the inception. Ab dekhiye yahan pe there's couple of words which we haven't heard before. Commuters matlab passengers jo ek jagah se dusri jagah commute karte hain, travel karte hain, unhe commuters kehte hain, matlab passengers. Inception matlab beginning, starting se lekar. Ab ye log bol rahe hain ki डेली ये लोग 2.4 मिलियन लोगों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं और अगस्त 2010 तक स्टार्टिंग से लेकर अगस्त 2010 तक उन्होंने 1.25 बिलियन कम्यूटर्स डाले. आई होप आप लोगों को मिलियन और बिलियन का फर्क पता होगा. तो डेली 1.4 मिलियन कम्यूटर्स होते हैं और जब से शुरू हुई ये ट्रेन तब से लेके अभी अगस्त 2010 तक 1.25 बिलियन लोग इसमें ट्रैवल कर चुके हैं. द दिल्ली मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन हैज बीन सर्टिफाइड बाय द यूनाइटेड नेशन एज द फर्स्ट मेट्रो रेल एंड रेल बेस्ड सिस्टम इन द वर्ल्ड टू गेट कार्बन क्रेडिट्स फॉर रिड्यूसिंग ग्रीन हाउस गैस इमिशन एंड हेल्पिंग इन रिड्यूसिंग पोल्यूशन लेवल्स इन द सिटी बाय 630 मिलियन टन्स एवरी ईयर. से देखिए हुआ क्या है, दिल्ली मेट्रो बेनिफिट आर कि लोगों ने अब स्कूटर और कार से ट्रैवल बंद कर दिया. प्रेफर करते हैं क्यों, क्योंकि दिल्ली मेट्रो ट्रेन्स फास्ट होती हैं, कोई इसमें ट्रैफिक जाम नहीं होता. तो लोग क्या करते हैं, मेट्रो स्टेशन पर पार्क कर देते हैं अपना व्हीकल और मेट्रो लेके अपने काम पे चले जाते हैं, फिर वापस मेट्रो लेके आते हैं और अपना व्हीकल लेके घर चले जाते हैं. तो इससे क्या हुआ, एक तो ये हुआ कि इनका पोल्यूशन कम हुआ, रोड्स पे ट्रैफिक कम हुआ, पोल्यूशन कम हुआ और इसको सर्टिफिकेट मिला हुआ यूएन से कि ये कार्बन क्रेडिट रिड्यूस कर रहा है, मतलब जो पोल्यूशन को रिड्यूस कर रहा है. इतना ज्यादा उसने हर साल पोल्यूशन बचाया है, रोका है. लास्ट पैरा देखिए, रिसेंटली ओपन्ड रैपिड मेट्रो रेल गुड़गांव while linked to it by the yellow line is a separate metro system with a different owner operator than the Delhi metro, although tickets from the Delhi metro can be used in its network. aap logon ko pata hai Delhi metro system is privatized, so ye keh rahe hain ki Gurgaon wala jo area hai wo yellow line se jod diya gaya hai, jo sabse longest traffic wali yellow line hai aur uske tickets Delhi wale bhi valid hai lekin inke owners alag hain. So let's quickly see the word meanings. It's catenary. Catenary mein hai an electric railroad, the cable running over the tracks from which the trolley wires. Abhi Bhavyanshi, please don't disturb when I'm explaining. जैसे आपने देखा होगा electric trains के engine के ऊपर एक ऊपर तार तक जाने वाला एक वो होता है, मेटल का टी स्ट्रक्चर बना होता है, वो उस तार पे से रगड़ खाते हुए चलता है, मतलब बिजली की तार से वो करंट लेता है और उससे चलता है. इसी तरह से मेट्रो रेल भी बिजली से चलती है. तो उस जो तार जो केबल जो ऊपर लगा होता है बिजली का ट्रेन के ऊपर जो चलता है उसको कैटेनरी बोलते हैं. कम्यूटर्स मीन्स पैसेंजर, इंसेप्शन मीन्स स्टार्ट. ओके, द फर्स्ट अंश देवरा, अनम्यूट योरसेल्फ. Yes, ma'am. Yes, what is the answer of the first point? The first MRTS of India is? Ma'am, सबसे पहले मेट्रो रेल कहाँ हुई थी? मैम मुंबई में. नहीं बेटा, दे रखा है फर्स्ट पैराग्राफ में कोलकाता वॉज द फर्स्ट, सेकेंड वॉज चेन्नई एंड थर्ड वॉज दिल्ली. यस आदित्य, अनम्यूट योरसेल्फ.
No. Ishika, unmute yourself. Yes. Yes, ma'am. Second answer bataiye. Delhi Metro runs daily for 3,000 trips. Yes, 3,000 trips. Yes. Yes, timing also you can write. Yes, Harshita, you're also right. Time ke liye nahi pooch raha, kitne jano ke liye. Very nice. Thank you. Lower your hands, please. Tarun, unmute yourself. Yes, ma'am. Yes, Tarun. Third, the trains have four coaches, dash. Complete the sentence. But due to increase in the number of passengers, eight coach trains are added. Yes. You have to complete the sentence. Even if the sentence is not written as such in the paragraph, you have to find out what could be related to this. Kushal, unmute yourself. Kushal? Yes, ma'am. Yes, Kushal. Next question. Daily dash travel in the metro. How many people travel daily? Yes, Ishant, you are right. Not answering. No, Ishant, it is 2.4 million passengers. Harshita, unmute yourself. Harshita? Yes, ma'am. Better last sentence. DMRC has got carbon credits dash. किस लिए उसे कार्बन क्रेडिट मिले हैं? For decreasing pollution. Yes, very nice. For reducing, the exact words जो हैं वो है for reducing greenhouse gas emission. Very nice. So please lower your hands if the chapter point is completed. Quickly lower your hands. Now let's go to the last exercise. अब इसे मैं पढ़ूंगी, सो प्लीज इफ यू हैव एनी क्वेश्चन देन ओनली रेज योर हैंड्स. एकलव्य, अनम्यूट योरसेल्फ. यस, व्हाट इज योर क्वेरी? लोअर योर हैंड्स. तरुण, इज देयर क्वेरी? अनम्यूट योरसेल्फ. मैम, मेट्रो में कंप्यूटर से कंट्रोल होती है क्या? नहीं, वो उसपे ड्राइवर होता है, लेटेस्ट गैजेट्स होते हैं उसमें, लेकिन चलती वो मैनुअल है, ड्राइवर ही ऑपरेट करते हैं उसको, बिजली से चलती है. ओके मैम. ओके, एनी अदर क्वेश्चन? यस डिंपल, अनम्यूट योरसेल्फ. मैम, फर्स्ट थर्ड और फिफ्थ का आंसर बता दो. फर्स्ट का आंसर है कलकत्ता, सेकंड का है 3000 ट्रिप्स, थर्ड है ड्यू टू इंक्रीज इन द नंबर ऑफ पैसेंजर एट कोचेस ट्रेन्स आर एडेड, फोर्थ है 2.4 मिलियन पैसेंजर्स और लास्ट है फॉर रिड्यूसिंग ग्रीन हाउस गैस एमिशन. मैं अभी आपको दिखा दूंगी, आप उसका स्क्रीनशॉट ले लेना. एकलव्य, अनम्यूट योरसेल्फ. व्हाट इज योर क्वेरी? डोंट वेस्ट द टाइम. मैम, यही क्वेरी थी. अभी मैं पहले दिखा दूं आप लोगों को? ठीक है. You want to see the screen for answer first? I will show you the document. Let me just quickly show you the answers first. So this is the answer. Very simple lines. Fill up the blanks हैं, इसलिए sentences बनाने नहीं हैं. So kindly take the screenshot and then we'll move to the last passage. Tomorrow I want to talk to you about some general mistakes you're making in your copies. People are suddenly writing capital letters in between, which is not acceptable. Capital किसमें लिखते हैं? सिर्फ नाम होता है. I hope you have taken the screenshot. कैपिटल लेटर्स किस लिए आते हैं? जब सेंटेंस स्टार्ट होता है,
और जब किसी का नाम लिया जाता है. यस वैष्णवी, अनम्यूट योरसेल्फ. व्हाट इज योर क्वेरी? मैम ये कॉपी के अंदर करना है? नहीं बेटा, मैंने पहले आपको कितनी बार बताया अनसीन पैसेजेस सिर्फ बुक में करने हैं. बाकी सारा एक्सरसाइजेस अपन कॉपी में करते हैं, बट अनसीन पैसेज अपन सिर्फ बुक में ही करेंगे. एंड दिस इज आवर लास्ट अनसीन पैसेज. लेट्स जस्ट क्विकली गो इनटू द डॉक्यूमेंट. दूसरा मुझे प्रॉब्लम थी कि सेंटेंस वो अल्फाबेट्स में गैप नहीं है, वर्ड्स में गैप नहीं है. अभी तो आप लोगों के ये नहीं एक्सक्यूज हो सकता कि मैडम टाइम नहीं है, जल्दी जल्दी आप बोल देती हैं. अभी तो कोई एक्सक्यूज नहीं है, आप आराम से यूट्यूब पे पॉज कर करके आराम से लिख सकते हैं. तो अच्छी हैंडराइटिंग क्यों नहीं बना पा रहे मेरे बच्चे? आई एम नॉट एबल टू अंडरस्टैंड दिस. अब ये है पैसेज, ये ट्रू स्टोरी है. ये है सुनामी पर. आप लोगों को पता होगा बहुत ह्यूज वेव्स आई थी. सुनामी बोलते हैं वेरी ह्यूज वेव्स. लाइट हाउस पता है कैसा होता है? बीच पर बहुत बड़ा होता है, कोई 6-7 मंजिल का ऊपर होता है लाइट हाउस, जो दूर दूर तक समुद्र से देख पाते हैं उसकी रोशनी से. बट सुनामी में क्या होता है, वेव्स इतनी बड़ी आती हैं कि वो लाइट हाउस से भी 3-4 टाइम्स हायर होती है. और वो इतनी बड़ी लहरें थी कि उन्होंने बहुत तबाही मचाई थी साउथ में, अगर किसी को याद हो तो. तो ये उस टाइम की है, उसमें से अडेप्टेड करी है. वेरी गुड ख्याति, अच्छा है आपको पढ़ना लिया तो, दैट इज नॉट माय कंसर्न. अडेप्टेड है ये हनी ड्यू नाम के एनसीईआरटी की स्टोरी है, उसमें से कुछ पोर्शन लिया है पैसेज में. दिस इज अ ट्रू स्टोरी. प्लीज डोंट डिस्टर्ब ख्याति एंड काव्यांशी, स्टॉप चैटिंग, फोकस ऑन दिस passage. Almas Javed, a 10-year-old girl, was a student of Caramel Convent in Port Blair. अब आप सबको पता है, who will tell me Port Blair कहाँ है? Quickly. Who will tell me? Hemant, unmute yourself. Hemant Yadav. Yes, ma'am. गुड मॉर्निंग हेमंत. पोर्ट ब्लेयर कहाँ पर है? पोर्ट ब्लेयर कहाँ पर? अंडमान निकोबार. वेरी गुड आदित्य, योर आंसर इज रॉन्ग. अंडमान निकोबार का कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर. अंडमान निकोबार कौन से ओशन में है आप बता पाएंगे? मैम इंडियन ओशन. इंडियन ओशन में किस साइड है? राइट साइड है, लेफ्ट साइड है, मतलब बे ऑफ बंगाल में है कि अरे मैम साउथ ईस्ट. साउथ ईस्ट का मतलब ये हुआ बे ऑफ बंगाल में है ना? यस मैम. थैंक यू, वेरी नाइस. सो बे ऑफ बंगाल में हमें पता है कि अंडमान निकोबार है आइलैंड्स, और उसका कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर. तो अल्मस जावेद नाम की एक छोटी लड़की है 10 साल की, और वो स्कूल में पढ़ती है पोर्ट ब्लेयर में. ऐशिका, वाई यू रेजिंग योर हैंड? आई थिंक वी फिनिश द क्वेश्चन, नोबडी विल डिस्टर्ब इन बिटवीन. हर फादर हैड अ पेट्रोल पंप. हर मदर राहिलास होम वाज इन नैनकोवरी आइलैंड्स. दे हैड गॉन टू नैनकोवरी आइलैंड्स टू सेलिब्रेट क्रिसमस. अल्मस जावेद जो है उसके फादर का पोर्ट ब्लेयर में पेट्रोल पंप है. अब उसकी माँ जो है वो निकोबार आइलैंड्स, अंडमान और निकोबार दो अलग ग्रुप है आइलैंड्स के. तो निकोबार आइलैंड्स में एक आइलैंड है नैनकोवरी आइलैंड, वहां से उसकी माँ का घर था. तो ये सब जने अपने अल्मस गई अपनी नानी के घर पे क्रिसमस सेलिब्रेट करने के लिए. फिर देखिए वहां पे क्या होता है, वहां पे सुनामी आ जाती है, और देखिए क्या हुआ. When the family was sleeping early in the morning, the tremorous king, जब सब जने सो रहे थे, बहुत सुबह की बात है, सब सो ही रहे थे, तभी अचानक कांपने लगे. Tremors is कांपने लगी चीजें. Almas' father saw the sea water recede. अचानक आंख खोली तो Almas के फादर ने देखा कि समुद्र का पानी पीछे जा रहा है.
अब देखिए ऐसा होता है कि जब कोई बड़ी लहर बनती है ना तो सारा पानी पीछे की तरफ आता है और फिर वो लहर ऊंची हुई और फिर वापस धरती पर आई। तो इसने देखा समुद्र पीछे जा रहा है। He realized that the water could come rushing back with great force. और उसको समझ में आ गया कि there's a huge wave coming on. सुनामी है कि नहीं है ये तो नहीं पता था, पर उसको ये चल रहा था पीछे क्यों हो रहा है पानी, क्योंकि अब वो ऊंचा होके पलट के वापस आएगा। तो इसलिए उसने समझ गया कि डेंजर है। He woke everyone up and tried to rush them to a safer place. उसने सबको फटाफट उठाया और सबको बोला हबड़ दबड़ में चलो जल्दी चलो किसी सेफ जगह चलें, किसी ऊंची जगह चलें, क्योंकि पानी जब तेजी से आता है तो ग्राउंड पे रेतीला इलाका होता है तो जो हट्स होती हैं ये सब तो बह जाएंगी, तो किसी हायर रॉकी प्लेस पे जाके सेफ रह सकते हैं या किसी टॉल प्लांट ट्री पे चढ़ के सेफ रह सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, एज दे रैन समथिंग हिट्स एल्मास ग्रैंडफादर ऑन द हेड एंड ही फेल डाउन। जैसे ही वो लोग भागने लग गए, जो एल्मास है उसके नाना जी के सर पे कुछ गिरा और वो जमीन पे गिर गए। Her father rushed to help him, but before he could save him, the first giant wave came and swept both of them away. उसके पापा भागे, दौड़ के गए उसके नाना जी को बचाने के लिए, लेकिन वो कुछ कर पाते उससे पहले तेज पानी की लहर आई और दोनों पानी में बह गए, समुद्र की तरफ चले गए। Rahila and her sisters stood clinging to on the leaves of a coconut tree, calling out to Almas. Rahila जो Almas की माँ है, वो और उसकी बहनें, मतलब उस राहिला एल्मास की मौसी और मम्मी, बड़े एक कोकोनट पेड़ पे पहुंच गई थी और उसकी पत्तियों को कस के पकड़ लिया था और वो जोर जोर से बुला रही थी एल्मास को कि ऊपर आ जाओ तेज पानी आ रहा है। अनदर जायंट वेव अपरूटेड द ट्री एंड वॉश देम अवे टू। लेकिन इतनी देर में दूसरी तेज पानी की लहर आई और वो इतनी स्ट्रांग थी कि उसने पेड़ को जड़ से उखाड़ दिया, अपरूटेड माने उखाड़ दिया पेड़ को, और अपने साथ पेड़ को बहा ले गई, उसकी माँ को और उसकी मौसी को भी समुद्र में बहा ले गई। Alma saw a log of wood floating. She climbed on to it. Then she fainted. When she woke up, she was in a hospital in Kamrota. From there, she was brought to Port Blair. Alma ने क्या देखा? एक लकड़ी का बड़ा टुकड़ा तैरते हुए देखा पानी पे। वो फट से उस पर चढ़ गई और वो बेहोश हो गई, शायद डर के मारे, शायद चोट लगने की वजह से। लेकिन जब उसको होश आया तो वहां से बहुत दूर कामरोटा के एक हॉस्पिटल में वो वहां पर उठी। उसको फिर वहां से पोर्ट ब्लेयर ले जाया गया। पोर्ट ब्लेयर क्या था? कैपिटल था एल्मास कैप कीप्स मम। अब एल्मास बिल्कुल चुप है, मम रहना मतलब बिल्कुल चुप रहना। इनफैक्ट शी इज रिलक्टेंट टू टॉक टू एनीबॉडी अबाउट द इंसिडेंट। ऐसा नहीं कि वो बोल नहीं सकती, लेकिन उसका उस पूरे इवेंट में इतनी शॉक्ड हो गई थी, वो इतनी परेशान हो गई थी कि वो अब उस बारे में किसी से भी बात नहीं करना चाहती। She is still traumatized. वो आज भी दहशत में, traumatized मतलब बहुत बड़ा शॉक लगा हुआ है, उसके सारी फैमिली बर्बाद हो गई उसकी आंखों के सामने, इतनी बड़ी वेव्स आई जो कोई सोच भी नहीं सकता, और इस सबसे उसको बहुत गहरा धक्का लगा है। Yes, let's look into the word meaning. Tremorous means minor earthquake. Recede मतलब पीछे हटना, go back to previous position. Clinging, clinging मने लटकना, कस के पकड़ना, holding tightly as by grasping or embracing, हाथ से पकड़ के या गले लग के जोर से पकड़ लेना. Reluctant मतलब unwilling. Traumatized मतलब in shock. किसी को ये passage समझ में नहीं आया तो quickly raise your hands. Is there any confusion? No, everybody understood the passage. Let me quickly brief it to you. It is a story, true event of a tsunami attack on one of the islands of Nicobar. जहाँ पर ये जो एल्मास है, वो अपनी नानी घर आए हुए थे, अपने parents के साथ, नाना थे, मौसी थी, सब थे, लेकिन तेज लहरें आई। Yes, Tarun, this is a true story. तेज लहरें आई, पहली लहर में उसके नाना जी और पापा भाग गए ले गए। उसकी माँ और उसकी मौसी दूर ऊंचे पेड़ पे बैठी हुई थी कि भाई यहाँ तक वेव्स नहीं आएंगी, लेकिन वेव्स इतनी स्ट्रांग थी कि वो जड़ से उखाड़ ली बड़े मजबूत कोकोनट पेड़ को भी और अपने साथ भाग के ले गई उसके मदर मौसी को भी। इसकी जान कैसे बची? क्योंकि इसने बड़े लकड़ी के तख्ते पर ये बैठ गई थी। लकड़ी हम सबको पता है कैन नॉट सिंक इन द वॉटर, वुड फ्लोट्स ऑन द वॉटर। सो
she was then transferred. जहाँ पर ये मिली है ये जगह करीबन 23 किलोमीटर away, मतलब वो गहरे समुद्र में और लकड़ी के लॉक पे वो समुद्र में लहरें नीचे हुई होंगी, समुद्र शांत हुआ होगा तो वो किनारे पे पहुंचे होंगी और फिर उसको लोगों ने बचाया, हॉस्पिटल में उसको होश आया, फिर फर्दर ट्रीटमेंट के लिए और जहां उसका घर था वहां पोर्ट ब्लेयर ले गए. सो लेट्स गो इनटू द क्वेश्चन आंसर्स. What happened to Almas Javed's parents and relatives? Yes, Ishant, you're right. They all died in the accident. Kya accident tha? Tsunami. Tsunami was the accident. Now, name the only survival in Almas Javed's family. Almas Javed ke parivar mein kaun ek hi jana bacha tha? Wo kaun tha? Only Ishant has understood the chapter. Nobody else is answering. Yes, Tarun. Aditya Bhavyansh. Yes, only Almas survived. Baki sab mar gaye the. Yes, Kamna. Third, dekhiye, how is she affected by the tsunami? Tsunami ka kya asar hua tha Alma par? Almas par kya asar hua tsunami ka? Yes, she is still in shock. Yes, Gurishant. She was traumatized. She was very much in pain. She was just shocked. What does the word uprooted mean? Uproot word ka meaning kya hai? Ye stanza mein aaya tha. Yes, Ishant. Ukharna. Tarun, unmute yourself. Ma'am, jad se ukharna. Yes, ukharna. इसको इसके आंसर देख लेते हैं. Let me just quickly share the answers to you. I think we have no time left. See, this is the distance. Kamrota, lower point जो है ना, यहाँ पर वो लोग रहते थे. और यहाँ सुनामी की वेव आई और 23 किलोमीटर दूर बह के वो कामरोटा पे वहां पे मिली थी. इतना डिस्टेंस तक वो बहती रही समुद्र में लकड़ी के तख्ते पे. यस द आंसर्स इज फर्स्ट है एल्मस जावेद्स पेरेंट्स एंड रिलेटिव्स डाइड, दे वर स्वेप्ट अवे इन सुनामी. सेकेंड आंसर है एल्मस जावेद वॉज द ओनली सर्वाइवर इन हर फैमिली. Third answer hai, she is deeply traumatized and doesn't talk to anyone. Fourth answer hai, Almas Javed was in Nankori to celebrate Christmas when tsunami hit the area. I think question 4 apne discuss nahi kara, kahan kaun se shehar mein the wo, Nankori mein. And fifth, last, uprooted means pulled from the ground. Jad se ukhadna. So this completes our unseen passages. Let me again repeat it to you. We do not have to write unseen passages in the copy. We just have to solve all these 10 exercises in the book itself. Now, tomorrow we'll have a general discussion. You can take your copies from the school tomorrow. Today I'll submit the copies. And day after we will have revision. First day we'll have a... Yes, I think the time is up. Sonia ma'am is here. Good morning, Sonia.